इंग्लैंड के सिख एमपी सरदार तरमनजीत सिंह ढेसी अपनी सपुतनी बीबी मनवीर कौर ढेसी बेटे जुगात सिंह ढेसी ते तोशाब सिंह ढेसी सने अज सचखंड श्री दरबार साहिब नतमस्तक हुए ते गुरबाणी का इलाही कीर्तन सरवण किया। सचखंड श्री दरबार साहिब विखे नतमस्तक होने आए तरमनजीत सिंह ढेसी ने कहा कि सतगुर की रहमत सदका उन्होंने गुरु साहिब के दर से नतमस्तक होने का सुभाग प्राप्त होया। उन्होंने सिख संगतां नूं खालसा साजना दिवस की वधाई दिंदिआं सिख नौजवानी नूं अपने विरसे नाल जुड़न की अपील की। उन्होंने कहा कि यह दिहाड़ा दस्तार के गौरव का प्रतीक है और समुची सिख नौजवानी नूं साबित सूरत रहिंदिआं देश दुनिया विच अगे वधना चाहीदा है। इस दौरान श्रोमणी कमेटी के आगुआ ने श्री दरबार साहिब के सूचना केंद्र विखे तरमनजीत सिंह ढेसी और उन्होंने परिवारक मैंबरां नूं गुरु बख्शिश सरपाओ भेट किया ते सचखंड श्री दरबार साहिब की तस्वीर दे के सन्मानित भी किया। नवी सरकार बनी की कहना चाहूंगा? सब तो पहला तो बहुत बहुत मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझदा हां कि 2 साल तो बाद समय तो बाद इत्थे पंजाब आने का मौका मिलया, इत्थे गुरु की नगरी श्री अमृतसर साहब विखे आने का मौका मिलया। तो अज असी इत्थे आए हाँ एक तो परमात्मा ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨ ਤਾਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਣ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਹੈ ਖਾਲਸਾ ਦੇ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਦਸਤਾਰ ਦਿਵਸ ਵੀ ਹੈ ਸੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਇੱਥੇ ਹੋਣ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਦਫਾ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਆ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਆ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਿਉਂਦੀ ਜਾਗਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਉਚਾਈ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚਾਹੇ ਸਿਆਸੀ ਤੌਰ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਅਤੇ ਉੱਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਲਈ ਦਸਤਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦੀ ਇਸ ਪਹਿਚਾਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਕਦਰਾਂ ਕੀਮਤਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਇਸ ਅਹਿਸਾਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਾਇਆ ਕਿਰਦਾਰ ਔਰਤ ਯਕੀਨਾ ਰੰਗ ਤਮਾਸੇ ਮਾਣ ਹਕੀਨਾ ਨਾ ਪਾਕ ਪਾਕ ਕਰ ਹਦੂਰ ਹਦੀਸਾ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਦਸਤਾਰ ਸਿਰਾ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਿਰਦਾਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਆਪਾਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਸਰਦਾਰੀ ਆਪਣੀ ਕਾਇਮ ਕੀ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਰੀਏ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾਈਏ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਮੈਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦੇ ਲੋਕਤਾਂਤਰਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੱਕ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਹੱਕ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ NRI ਨੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ ਦਿੱਲੀ ਤਾਂਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮੀਅਤ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇਹ ਬੜੀ ਬੇਸਬਰੀ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚੋਣ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ। ਪਰ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਜੋ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਾਣਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਜੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੁਖੀ ਵਜੋਂ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਬੇਨਤੀਆਂ ਇਹੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੀ ਦਿਲੀ ਤਾਂਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ NRIs ਦੇ ਮਸਲੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨੇ ਬਾਹਰ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਨੇ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਨੂੰਨ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂੰਜੀ ਨਿਵੇਸ਼ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਅਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪੂੰਜੀ ਨਿਵੇਸ਼ ਕਰਨ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲਾਗੂ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ।
पर तुम समझो पिछलियाँ कुछ सरकार इस तरह की नीतियाँ नहीं आई जिद करके जरा है एन आर आई का निवेश घटे जी। देखो ये तो कोई शक नहीं कि बहुत सारे जोड़े उत्थे एन आर आईज़ ने वह उन्होंने काफ़ी अपना जोड़ा पूंजी निवेश घटाया है अगे नालों कई ने अपन जमीन इतने बेच दतिया उन्होंने ये कई लग रहा है कि जोड़े कानून कई दफ़ा उन्होंने हक के नहीं होंगे तो इस करके मैं सरकारां नूं वक्त वक्त यह अपील जरूर करता रहिंदा क्योंकि जिहड़े बाहर बैठे जिहड़े एन आर आईज़ ने उह दिलों इत्थे जुड़े ने पर जे उन्हां नूं इहो जिहा महसूस हुंदा आ तां इहदे विच वी जिहड़ी इह कमी पेशी आ इहनूं आपां नूं दूर करन दी जिहड़ी लोड़ है समें दी लोड़ है अते इस दे नाल नाल जिहड़े बाकी जिहड़े कई मसले हुंदे ने जिवें कि कई जिहड़े इत्थे बरतानिया तो उन्होंने जोड़े काली सूची है वह भी खत्म होने उन्होंने भी यही हों कि वह भी इतने आके अपने परिवार ना मिल सकन। बहुत सारे योजे होर मसले भी होंगे ने कि जोड़े सियासी तौर पर जोड़े जेलों के ने वो लंबे समय तो उत्थे अपना समा बतीत करके पे उन्होंने भी घर वापसी के लिए बहुत सारे उत्थे जोड़े एन आर आईज़ ने वह भी चाहते हैं कि यह भी मसले योजे भी सुलझाए जा। इस एक बहुत वड्डी मंग जी पिछले कई सालों तो मेरे वर्गे इत्थे लैके आ रहे ने कि वो ये है कि जो सीधियां उड़ाना जो श्री अमृतसर साहब इत्थों अमृतसर तो भी इत्थे चंडीगढ़ तो भी तां कि लोगों नूं खज्जल खुआर ना होना पवे वो चाहते ने कि सीधियां उड़ाना चाहे वह लंडन हीथरो तो आ बर्मिंगम तो आ जां दुनिया के होर शहरों तो आपां सीधियां उड़ाना अमृतसर लई खास तौर पर वध तो वध होण तां कि जो आर्थिक तौर पर पंजाब की भी खुशहाली होवे क्योंकि जो कोई भी एयरपोर्ट जो हवाई अड्डा जो तरक्कियां वल पहुँचता है उस दे नाल व्यापार वधदा है अते उस दे नाल नाल जो आवाजाई भी वधदी है सैर सपाटा जी टूरिज़म है वह भी वधदी है। सो ये मैं पंजाब की सरकार नूं भी यही बेनती करूँगा मैनूं पता है कि जिहड़ा हवाबाजी जो यह महकमा है यह सेंटर सरकार दे थले हुंदा आ पर पंजाब सरकार नूं भी मैं यही अपील करांगा कि वह अपना जिन्ना भी जो असर रसूख इस दे विच अपना विच वह मुहैया कर सकते हैं वह जरूर करन क्योंकि इस दे नाल जो पंजाब की तरक्की होगी आप जो अगली पीढ़ी आ बहुत सारे जोड़े नौजवान इतने इस करके नहीं आ रहे ज बजुर्ग जिन्हों गोडिया का दर्द है जो कई दफ़ा उन्होंने होर शहर के राही चाहे वह दिल्ली के राही होर जो उन्होंने तकरीबन 8 घंटे की बजाय उन्होंने तकरीबन 12-13-14 घंटे का सफ़र करना पैंता है तो वो आवाजाई इतने घटती है। सो मैं उन्होंने यही तकीद करूँगा कि चाहे वह एयर इंडिया या होर जोड़े एयरलाइनस ने उन्होंने बेनती कर कि इतने रोज़ाना जी उड़ान चलनी चाहिए आ क्योंकि इन्नी डिमांड इन्नी मंग वाकई हैगी आ। सो जिते डिमांड हैगी उत्थे सप्लाई भी होनी चाहिए जी। बीते दिन जिस दर अकाल तख्त साहब का बयान आया कि श्रोमणी अकाली दल के हार के नाल जो है सिख कौम जो है नुकसान होएगा देश से विदेश के जी। देखो जित हार जी होंगी है ये चलती रही है जिमें मैं पहला भी आख्या चिंता जाहर की अकाली दल का हारना सिख कौम वास्ते खतरनाक जी। देखो ये हर एक की जी आपो अपनी राय होंगी है जिमें मैं पहला आख्या मेरा जोड़ा मैं यूके का जंपल आ ऐसी चाहे मैं इतने 4 साल मेरे माता पिता की सोच बजुर्गों की सोच के बदौलत इतने आ के जो मैं पढ़िया भी हाँ तदी मैं थोड़े ना अज पंजाबी दे विच गल कर रहा ना कि टुट्टी फुट्टी अंग्रेजी दे विच पर देखो जिहड़ा मैं उत्थे दा रहण वाला हाँ उत्थे दा मैं मैंबर ऑफ पार्लीमेंट हाँ। सो साडा जिहड़ा हुंदा आ भी जो इत्थे जो भी अलग अलग जो सियासी कार्रवाइयां किसी एक पार्टी दे नाल मैं संबंधित नहीं हाँ साढ़े अलग अलग जिहड़े परिवारिक जिहड़े सदस्य भी ने वह भी अलग अलग पार्टियां नाल जुड़े हुए ने कोई मन्नेगा कि जे एक पार्टी की जित हुंदी आ तां उहदे नाल पंजाब की तरक्की होगी कोई कहूगा कि जे दूजी पार्टी की जित हुंदी आ उस दे नाल तरक्की होगी। सो मैं जिहड़े साडे जिहड़े परिवार दे विच भी जदों आपां बहिंदे आ उदों भी इह अलग अलग सोच दे जिहड़े शख्सीयतां हुंदियां ने वह अलग अलग सोच दे मालक हुंदे ने। सो उहनां सारयां नूं उहनां दी सोच मुबारक होवे जिवें मैं आख्या देखो असीं उत्थे जिहड़े एन आर आई हुंदे आ असीं जिहड़े बाहर उत्थे वसदे लोक आ ऐसी अखीर दे विच तां यही देखूंगे कि पंजाब दे लोक आ उहनां दी की राय आ जो उहनां दी राय हुंदी आ जदों वोटां पाउंदे ने वह अपने हक का इस्तेमाल करदे ने तां उहदे मुताबक असीं तां यही चाहूंगे कि असीं वह जिहड़ी सरकार उहनां दी सरकार आ उहदे नाल तालमेल करिए
तो ये देखो थानू पता है मैं जो 2017 के भी इतने चुन के आया सगा इतने शुकराना कर बहुत मैं उदों अथा प्यार मिलया तुसी सारे ने बहुत जो निघ तो जो सत्कार बख्शिया उदों श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का भी बहुत बहुत ऋणी हाँ कि उदों भी उन्होंने इस नाचीज़ नूं इन्ने प्यार ना मिलया तो आओ भगत की तो उस तो मैं ये भी एहसास आ कि इत्थे जिहड़े पंजाब अते जो इंडिया की तरक्की दे लई असीं भी जिन्ना थोड़ा बहुता योगदान पा सकते हाँ वो समय समय से जरूर पाते रहेंगे। तो अज मैं पता प्रधान साहब कुछ रुझेवें करके इतने नहीं पहुँच सके पर उन्होंने मेरी गल हो गई सी सो धामी साहब अते समूह श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का मैं धन्यवाद करता हाँ। साढ़े चाचा जी सरदार परमजीत सिंह रायपुर जो खुद श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के मैंबर ने आदमपुर तो उन्होंने मेरी गलबात जो प्रधान साहब ना जा होरना ना कराई सी पर अज मैं इतने जो सूचना केंद्र के बैठा हाँ मैं अपने जसी साहब उन्हों का तो सरदार तजिंदर सिंह जी उन्हों का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद हाँ इन्होंने तमाम टीम का कि इन्होंने जी आया आख्या ते बाकी तां परमात्मा अगे ही अरदास करदा कि तुहाडे सारयां दी जिहड़ी विसाखी आ उह खुशियां भरी होवे खेड़िया तुहानू परमात्मा लख लख तरक्की बख्शे अते आपां जिहड़ी भाईचारक सांझ आ चाहे वह पंजाब है चाहे इंडिया चाहे दुनिया भर दे विच भी जिहड़ा भाईचारक सांझ आ इह बहुत जरूरी आ कि आपां इह वी आ कि आपां सरबत दे भले दे लई वी लोचदे रहीए ना सिर्फ अपने भले लई ना सिर्फ अपनी एक कम्यूनिटी लई आपां जिहड़ी सोच दे मालक आ उह सरबत दे भले दी सोच दे मालक आ सो इही गुरु नानक जी दा गाना आया सिद्धू मूसेवाले दा गाना बहुत विवादां च रहा उन्होंने एक अज कल एक सी गीत कढ़े आ जिहदे विच उन्होंने कुछ गद्दार वर्ड यूज़ किया उह कहिंदे मैनू गद्दार कहिण वाले पहले इह देखण कि गद्दार कौन है इहदे बारे की कहना चाहोगे। देखो वैसे तो पंजाबी गायकी का जां पंजाबी सिनेमे का मैनू समय समय से जो देखने का मौका मिलता है मैं यही आस करता कि परमात्मा उन्होंने भी तरक्की बख्शे क्योंकि पंजाबी माँ बोली उस गल से भी मैं आ रहा पंजाबी माँ बोली की जिहड़ी सेवा वो कर रहे हैं मैं यही चाहूँगा कि तुसी इदां ही रहो ते जिहड़े सारयां नूं यही कहूँगा कि तुसी पंजाबी बोलो पढ़ो ते देखो पर ये मेरी बदकिस्मती है कि मैं वो गाना अजे तक सुन नहीं पाया पर मैनू पता कि वो भी एक पार्टी दे नाल संबंधित ने गायक भी ने पर पार्टी दे विच भी नाल भी संबंधित आ ते सियासत दे विच वो सरगर्म ने सो उन्हां दे अपने ख्याल हुंदे ने पर ये तां हुण पंजाबी ही जिहड़े स्रोते ने ਉਹੀ ਇਹ ਸੱਚ ਮੰਨ ਪਾਓਗੇ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬੋਲੋ ਜੋ UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੋਰ ਬਾਹਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਲਮੇਲ ਜੋ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸਮੱਗਰੀ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਸੋ ਇਹ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰਸਾਰ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਤਾਲਮੇਲ ਹੋਵੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਸਥਾਨਕ ਜੋ ਲੋਕ ਨੇ ਜੋ ਸਥਾਨਕ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੇ ਜੋ ਸਥਾਨਕ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਸੇਵਾ ਲਵੋ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਗਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਜੋੜ ਸਕੀਏ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਧੁਰਾ ਆ ਜੋ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਸ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜੁੜ ਸਕੀਏ।